अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपके साथ अली शाह और आप देखना चैनल एनिमल लवर्स पाकिस्तान। दोस्तों, इस वक्त हम मौजूद हैं मलीर की मंडी में। बकरा पीढ़ी 12 महीने की है। इस वक्त यहाँ मौजूद हैं हम और आपको दिखाएंगे, कुछ जानवरों के रेट भी लेके दिखाएंगे। ये मंडी कैसी चल रही है। मंडी नॉर्मल है, बेहतर है, सुराकोट से काफ़ी बेहतर है। और अभी रेट लेते हैं, बार्गेन भी करते हैं ताकि आपको अंदाज़ा हो, कोई बच्चा पसंद आए तो। ये बछड़ा जो खड़ा है, दांतों में कितना है ये? हाँ, 4 दांत। और क्या मांग रहे हैं इसके? 1,10,000। 1,10,000 रुपये। और ये कितने दांत में ये खड़ा हुआ है? ये 2 दांत के। ये 2 दांत बछड़ा है। इसके क्या मांग रहे हैं भाई? 1,40,000। 1,40,000 मांग रहे हैं। 1,40,000 का कितने में देना है भाई ये? 80 में देना भाई? नहीं, कितने हो यार? 1 से अंदर की बात नहीं है। 1 से अंदर के बाद थोड़ा बहुत। अच्छा, इतने नहीं जितने मैंने बोले। नहीं तो भाई हमने इसको 80 लगाए और ये 1 से अंदर का मना कर रहा है देने को। 1 से अंदर कुछ बोलना कम कर लेंगे। बछड़ा देखिए आप लोग, बछड़ा दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। ये देख सकते हैं, अच्छी लेंथ बहुत काफ़ी बछड़े की क्रॉस बच्चा है। ये देख सकते हैं पीछे से भी क्रॉस है बच्चा मनम। ये देखिए, यहाँ पे मलीर में ये है कि जगह बहुत कम होती है, चारों तरफ जानवर बना हुआ होता है। बछड़ा अच्छा है, हाँ, लेकिन लंबाई में अच्छा बछड़ा है। 80,000 हमने इसके लगा दिए हैं, लेकिन इन्होंने मना कर दिया हमें साफ। इनका मूड तकरीबन ये दे देंगे 90 तक में दे देगा ये। सही है, चलें आगे दिखाते हैं आपको जानवर। भाई ये जानवर आपके हैं? पूछिए दांतों में कितने? दांतों में कितना है? ये 2 दांत का बछड़ा है भाई। ये क्या डिमांड क्या कर रहे हैं इनकी? 1,55 डिमांड कर रहे हैं इसकी। बछड़ा अच्छा है, लेकिन 1,55 बहुत ज़्यादा डिमांड है इसकी। आगे चलते हैं। मंडी दोस्तों सुहागपुर से बेहतर है, लेकिन यहाँ पे भी काफ़ी रेट्स हैं। ये बच्चा अच्छा लग रहा है, इसके पता करते हैं। भाई कितने दांत में ये? उसी का ही है। कलर में अच्छा है, प्रिंट में अच्छा है बछड़ा। भाई कितने दांत में ये? 2 दांत है भाई। क्या मांग रहे हैं आप इसके? 1,50। 1,50। भाई 2 दांत के उसके 1,50 मांग रहे हैं ये। बछड़ा अच्छा है माशाल्लाह। ये देख सकते हैं आप लोग। भाई ये 1 से नीचे का नहीं है जानवर। ये देख सकते हैं आप लोग, मलीर मंडी में खड़ा है इस वक्त ये। और भी बहुत जानवर खड़े हैं इनके पास, देख सकते हैं आप लोग। लाइन से बछड़े बंधे में, माल बहुत है, पीछे भी बहुत है माल, सुराग भट्टू भी बहुत है। अब ये डर तो कम से कम नहीं है कि माल ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि माल अभी तक तो बहुत है। बाकी अल्लाह जानता है कि क्या होगा मंडी का। सही है, कल से सुना है कराची में फिर से बारिशें भी स्टार्ट है बहुत ज़्यादा, तो उसके बाद देखते हैं क्या सिचुएशन होती है मंडी की। माल ऊपर जाता है, नीचे आता है, देख सकते हैं आप लोग। माल तो है, ख़रीदार भी है, ऐसा नहीं है खाली पड़ी है मंडी। माल भी है, ख़रीदार भी है, मोल ज़्यादा है। तो सौदा बनाने वाले बना रहे हैं, अच्छा सौदे बन रहे हैं, ख़राब सौदे बन रहे हैं, जैसे जिसकी नसीब। क्योंकि मंडी में तो यही होता है, कोई अच्छा ले आता है तो कोई ख़राब, थोड़ा सा निचले दर्जे का जानवर ले आता है। यही होता है मंडी में। तो ये देखें कोई बड़ा बछड़े खड़े हैं यहाँ पे, ये दिखा दें। ये देखें माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त बछड़ा खड़ा हुआ है। ये देखें, हाँ ये देखें, बहुत क्लास के बछड़े खड़े हैं माशाल्लाह यहाँ पे। ये अंदर मंडी में, बैक साइड के रोड के करीब। हाँ ये देखें। पूछिए उनकी डिमांड क्या कर रहे हैं, उससे पूछिए। ये 2 दांत का है ये बच्चा और 2,80 इसकी डिमांड है। ये देखें, 2,80 डिमांड है, 2 दांत का बच्चा है ये।
बहरहाल हम चलते हैं, छोटे जानवर ही दिखाएंगे आज आपको। मैंने सोचा था बड़े जानवर बहुत दिखा लिए, सिर्फ छोटे जानवर ही दिखाऊंगा। चलते हैं यहाँ से थोड़ा सा। ये माशाल्लाह बकरे भी खड़े हैं थोड़े बहुत यहाँ पे, वरना इस तरफ होते नहीं है, बाहर होते हैं बकरे। हम जा रहे हैं धक्के की तरफ। बैक साइड होता है जहाँ पे लोग खड़े होते हैं लेके, जिनको बेचना होता है, जो सीरियस में बेचने के लिए होते हैं ना लोग। यहाँ पे सौदे अच्छे बन जाते हैं कभी, बहुत ज़्यादा। कभी धक्के का साइड है, यहाँ पे अलाउ नहीं होता जानवर खड़े करना, लेकिन फिर भी इन्होंने खड़े में खड़े। तो हम चलते हैं, इनसे रेट लेते हैं और फिर आप लोगों को बताते हैं। बाबा कितने दांत में? अच्छा वही है ये, वही तो है जो बंदर पूछा है। 2 दांत का है ना ये? बाबा एक से नीचे की बात है तो बताओ। हैं? अच्छा, लाख से ऊपर का मांग रहा है। लाख दा मांग रहा है भाई, इसके लाख रुपए लग गए। अब बाबा अभी नहीं दे रहा है, खरीद ही नहीं है बोल रहे। बाबा बोल रहा खर्चा बहुत है पीछे से। और बछड़े आपको दिखाते हैं, एक बछड़ा खड़ा है, बहुत खूबसूरत बछड़ा है माशाल्लाह से। इसको दिखाते हैं हम आपको। भाई कितने दांत में क्या मांग रहा हो? 1,30। भाई देना कितने का है? 75 में देना? कितने में देना? बोलो बोलो। एक से अंदर की बात है, एक से अंदर की बात है। कितने का जाएगा बताओ? 1,20 अभी एक से अंदर की बात है और 1,20 का हो जाएगा। यार कुछ तो खौफ कर यार भाई। फाइनल बताओ, इसके देने वाले बताओ। 1,40। हाँ भाई समझ आ रहा है? हैं? कितने में समझ आ रहा है? बताओ यार क्या हो जाएंगे इसके फाइनल? एक से अंदर का बताओ पहले, फिर हम बताएंगे। एक से अंदर कितना अंदर आओगे ये बताओ। हैं? 85 में तो है? फिर बता दो, फाइनल बता दो। 1,10 अबे अभी बोल रहे 1 के अंदर का जाएगा, बोल रहे 1,10 का जाएगा। चले भाई, ये जनाब के समझ नहीं आ रही बात हमारी कि हम क्या कहना चाह रहे हैं। एक बच्चा खड़ा है इनके पास, ये एक बच्चा खड़ा है इनके पास, इससे पूछते हैं। भाई दांतों में कितना है ये? 4 है भाई। क्या मांग रहे हैं भाई? इसके 1,40। 1,40 मांग रहा है भाई ये इसके। माशाल्लाह से जानदार बच्चा है, क्रॉस लग रहा है थोड़ा सा मुझे, खैर है लेकिन क्रॉस है। और 4 दांत है, 1,40 मांग रहा है भाई। इसकी एक से नीचे की बात है? नहीं बेटा सर, नहीं 1,5 तो मांग रहा है। अच्छा चल है भाई, ये 1,5 इसके लग गए हैं और उन्होंने नहीं दिया है। हम आपको आगे भी दिखाते हैं धक्का कि क्या चल रहा है। मंडी बहुत अच्छी है, छोटा माल देखें आप, ये छोटे माल भी हैं भाई। क्या मांग रहा है भाई बछड़ी के? क्या मांग रहा है बछड़ी के? 75। लेकिन छोटी बछड़ी खड़ी है, इसके 75,000 रुपये मांग रहा है मलिर मंडी में। ये इस वक्त 2 दांत की बछड़े हैं ये सारे, ये देखें। ये आपको मिल जाएंगे आराम से 50, 45, 50, 55 इस रेंज के बच्चे खड़े हैं यहाँ पे। कभी भी अगर आपको छोटा जानवर चाहिए आप धक्के की तरफ आएँ, यहाँ पे आपको जानवर अच्छा मिल जाएगा। बाकी हम देखते हैं कोई हमारे मतलब का और कोई जानवर मिलता है तो आपको दिखाते भी हैं और उसके रेट भी मालूम करते हैं। अभी ये है कि माशाल्लाह मंडी में घाघ भी है धक्के पे और धक्के पे माल भी है, तो ये है कि हर बंदा बिज़ी ही है किसी न किसी के साथ। अभी हम चल रहे हैं, बुल फाइटर खड़ा हुआ है अंदर से खोल लाए हैं ना, गाड़ी वाले जानवर लेके खड़े हैं लोग। आप लोग दांतों में क्या है भाई? क्या मांग रहे हो? 95 मांग रहा है भाई। ये 2 दांत की बछड़ी है इसके। आगे देखते हैं और क्या है कंडीशन, क्या है सारा चक्कर। माल तो अच्छा खासा है। एक बच्चा खड़ा है क्रॉस, इसके पता करते हैं भाई दांतों में कितना है। क्या मांग रहे हैं भाई? 1,25। देना कितने का भाई? क्या देगा? 75 दूँ? 75 तो तुम बताओ कितने देने? 1,20 का हो जाएगा। 1 से नीचे की बात है नहीं है, 1 से ऊपर की बात है। चलो भाई ये बोल रहे हैं 1 से ऊपर का ही देंगे, इससे नीचे का नहीं देंगे। ये खैर इतने का नहीं है,
जानवर अच्छा था, क्रॉस था, लेकिन खूबसूरत जानवर था। और क्रॉस बच्चे मुझे पसंद नहीं आते हैं। ये पूछते हैं, एक पतला दुबला सा घोड़ा खड़ा है। ये भाई थोड़ा सा मुझे खुर में और मुंह में लग रहा है, इसलिए हम पूछेंगे नहीं। इसके रेट पता कर लो, पता कर लो रेट। भाई ये मुंह और खुर में है और 1.20 मांग रहे हैं इसके। हाँ ठीक है, माल पीछे भी काफ़ी है, आगे भी लग रहा है। सॉरी यार, मैं भूल गया बबल खा रहा हूँ। आपको अगर आवाज़ में थोड़ी सी प्रॉब्लम लग रही हो तो आदत है असल में बबल खाने की, याद नहीं रहता, उसके लिए एक्सट्रीमली सॉरी। हाँ, टाइगर प्रिंट में खूबसूरत बच्चा खड़ा है। भाई आपका दांतों में कितना भाई? 2। क्या मांग रहा है भाई? 1.30। 1.30। यार खूबसूरत जानवर है बहुत माशाल्लाह। 1.30 डिमांड है। एक आँख इसकी गुलाबी है, देख सकते हैं आप लोग, बच्चा बहुत खूबसूरत है। 1.30 डिमांड है इसकी। टाइगर प्रिंट में बछड़ा है और आँखें खूबसूरत हैं, सब ब्राउन, अपनी इसकी वाइट आईब्रो है, खूबसूरत बछड़ा है। इससे पूछिए मनम, क्या मांग रहे हो भाई? 1.40 मांग रहे हैं। 2 दांत का बछड़ा है भाई ये। हाँ समझ आ रहा है। लगाओ इसका, लगाओ चित्तर लगाओ, बोलो। 1.20 मांग रहे हैं ना? हैं 40 मांग रहे हैं। 1.40 मांग रहे हैं यार। ये बछड़ा अच्छा है लेकिन इतना बड़ा नहीं है, 1.40 मांगे जाएँ इसके। देख सकते हैं आप लोग, सही है। और आपको बार्गेनिंग से मेरी अंदाज़ा हो रहा होगा कि मैं जानवर को किस हिसाब में लेता हूँ। आप पैसे लगाया करें अपने, सुना नहीं करें सामने वाला क्या मांग रहा है, आप अपने पैसे लगाएं, देखा जाएगा, देगा नहीं देगा देखेंगे। सौदा बनाने वाला को तो बात करेगा, फिर उससे पैसे लगाएं आप। पहले टूटा हुआ मोल दें उसको, पक्का मोल नहीं दें पहले, क्योंकि जो कराची की मंडी है वो इसी तरह चलती है। पंजाब की मंडियाँ जो चलती हैं वो चलती हैं छोटे भाव पे, पक्के मोल पे, कि वहाँ पे आप पक्का मोल दें, 10-5 हज़ार का 20 हज़ार का फ़र्क होता है, जानवर दे देंगे वो आपको। लेकिन कराची की मंडी अलग चलती है। कराची की मंडी इस तरह चलती है कि अगर आपसे 1.40 मांग रहे हैं तो आप इसके 75-80 लगाते हैं और फिर वो टूटता है आपसे 90-95 में आके, सही है। और जो बाहर की मंडी होती है, अगर वो आपसे 1.20 मांग रहा है तो आप मुश्किल से आपको 1 लाख का देगा या 1.5 का देगा, इससे कम का नहीं देगा। वो व्यापारी की मंडी होती है पक्का मोल की। ये जो होता है ग्राहक जो होता है नॉर्मल, उसको इतना तरीका नहीं होता, उसको पता नहीं होता। कितने बोले? अच्छा, इसकी लाख से नीचे की बात ही नहीं है, इससे ऊपर की बात है भाई, चाचा ने बोला। तो दोस्तों आपने मंडी देखी, इस तरह से धक्का लगा हुआ है, ये सामने पूरी मंडी लगी हुई है। और फिर मिलेंगे इंशाल्लाह आपसे किसी और टॉपिक के साथ अपने। अच्छा लगा आपसे बात करके, और फिर मिलते हैं आपसे किसी और टॉपिक के साथ। मैं हूँ आपका हैदर अली शाह। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह हाफ़िज़।